सबको वेलकम करती हूँ अपने चैनल पे। आज मैं आपको बताऊंगी सूर्य वेदे के बारे में, जो हम राइट से इनहेल करेंगे और लेफ्ट से एक्सहेल करेंगे। ये भी प्राणायाम है। तो आप किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाए। आप सुखासना में इस तरीके से बैठ सकते हैं और अपने राइट हैंड से प्राणायाम मुद्रा बनाएंगे। आपके लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर से आप लेफ्ट नॉस्ट्रिल को क्लोज करेंगे, क्योंकि हम इनहेल राइट से करेंगे और एक्सहेल लेफ्ट से करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। First inhale and exhale. Now inhale right. Close the right nostril, open the left nostril and exhale. ये एक राउंड हुआ। अब मैं दूसरे राउंड वापस करके दिखाऊंगी आपको। Close the left nostril, open the right nostril. Inhale from right. Close the right nostril, open the left nostril, exhale. तो इस तरीके से आप सूर्य वेदे कर सकते हैं और आप रोज़ इसको 5 to 10 राउंड्स आप स्टार्ट भी कर सकते हैं अगर आप बिगिनर्स हैं, और इस तरह से आप रोज़ बढ़ा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और फिर मिलेंगे। थैंक यू।